अल्लाकम स्टूडेंट्स खुश आमदी ईद मुबारक और बहुत बहुत ईद मुबारक आपको भी और आपकी फैमिली को भी ईद का तो आगाज़ हो जाता है सुबह सुबह ईद की नमाज पढ़ने से और फिर उसके बाद आप शुरू हो जाते हैं अपने फैमिली से अपने दोस्तों से मिलने से और क्योंकि ये बड़ा इम्पोर्टेंट एक हिस्सा है ईद का कि जैसे ही ईद पढ़ते हैं उसके बाद फिर आपने अपने दोस्तों से और अपने घर वालों से मिलना लाजमी होता है और ई मस्जिद में और फैमिली में आपको बहुत सारे ऐसे लोग मिलते हैं जो आपको साल के बाद आपके पास घर आ रहा होता है या किसी तरह से भी दूर दूर से लोग आपको मिलते हैं और मुलाकात होती है आपकी दोस्तों से जो बड़ा अच्छा एक पार्ट होता है ईद का और सुबह सुबह ही बे इंतहा खुशी हो जाती है दोस्तों से मिलके और उसके बाद जैसे ही गोश्त वगैरह का काम आप कंप्लीट कर लेते हैं दावत तो होनी ही होती है अपनी फैमिली की घर में और रिश्तेदारों की भी फिर ज़ाहिर है बड़ी ईद है गोश्त है तो सब कुछ गोश्त का ही बना होता है गोश्त की बहुत सारी डिशेस आप खाते हैं अपनी फैमिली के साथ और इन्जॉय करते हैं अल्लाह ताला का लेकिन चलिए याद रखिएगा इस ईद के मौके पर जो आपकी दस्तरखान के ऊपर बहुत सारे गोश्त पड़े हैं उनको पालने वाले बहुत सारे गरीब लोग भी होते हैं तो उनका ख्याल आपने लाजमी रखना है बाजूकात ऐसे हो जाता है कि ये गरीब लोग पाल तो लेते हैं बेच भी लेते हैं लेकिन खुद इनके पास कुर्बानी करने का भी हिम्मत नहीं, नहीं बाकी बचती क्योंकि एक्सपेंसेस इतने हो जाते हैं तो आपने अपनी फैमिली के साथ साथ इन लोगों का भी ख्याल रखना है और वो तमाम लोग जो पास आपके पास आपके करीब रहते हैं गरीब लोग हैं हकदार हैं उन तक आपने जो गोश्त है वो लाजमी पहुँचाना है जैसा कि आप जानते हैं हमारा दीन हमें सिखाता है कि इस सीन के ऊपर गोश्त के तीन हिस्से किए जाते हैं एक हिस्सा तो हो जाता है दोस्तों का रिश्तेदारों का और दूसरा हिस्सा हो जाता है गरीबों का और एक हिस्सा हम खुद रख सकते हैं तो जो हकदारों के हिस्से हैं वो लाजमी उन तक पहुँचा दें ताकि वो भी इस ईद की खुशियों को इंजॉय कर सकें और जैसा कि आप जानते हैं कि जिनके पास नहीं होता वो सुबह से इंतज़ार कर रहे होते हैं कि आस पास जो भी कुर्बानी हो रही है तो वहाँ से उनको गोश्त मिलेगा और जैसे ही उन तक गोश्त पहुँचता है तो आप जानते हैं कि उनके चेहरों के ऊपर एक बड़ी शानदार मुस्कुराहट आपको नजर आती है और ये मुस्कुराहट आपने बढ़ानी है और इनकी मुस्कुराहट से ही ये कुर्बानी अल्लाह ताला कबूल करेंगे इन खुशियाँ बांटने में आप अपना हिस्सा अदा करेंगे तो इन लोगों का ख्याल रखें ताकि आपको आपका माली आपको मिले और रूहानी तौर पर भी सवाब मिले तो ताकि आपके साथ साथ हमारे साथ साथ ऐसे हकदार लोग भी ईद को एंजॉय कर सकते हैं और तो, तो, तो होती ही की है जानवर ब किए जाते हैं उसमें बकरी हैं उसमें ऊँट हैं उसमें गाय हैं बहुत सारे जानवर जो अल्लाह ताला ने हमें इजाज़त दी हुई है वो सारे के सारे हम बा करते हैं और ईद को एंजॉय करते हैं ईद को इंजॉय कीजिए और अल्लाह ताला ने जो ये दिन आपको दिया है खुशी का तीन दिन और दोस्तों से मिलने के साथ साथ आप इंजॉय करें इसको और बहुत सारी खुशियाँ मनाएँ जितनी हो सकती हैं खुश रहने की कोशिश करें मिलें जुलें घूमें फिरें अल्लाह ताला आपको खुश रखे और एक चीज़ लाजमी याद रखिएगा इस सीट के ऊपर शाम को बैठ के या दोपहर को बैठ के आपने वो तमाम दोस्त जो कहीं दूर बैठे हुए हैं और आप या आपकी फैमिली के साथ नहीं मिल पा रहे कहीं दूर हैं उनके साथ आप कॉल लाजमी करें उनको भी लाइन पे लें और बातें करें उनके साथ भी गपशप करें ताकि ईद का मज़ा दुबारा हो जाइए ये मेरा एक मैसेज था आप सबके लिए जो मैंने सोच रहा था कि आपके साथ शेयर करूं जो मेरे दिल में बातें आ रही थी तो खुश रहिए आबाद रहिए ईद को इंजॉय कीजिए वर्चुअल यूनिवर्सिटी की तरफ से आपको ढेरों ढेरों ईद मुबारक चैनल को देखते रहिएगा और मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़